ये आदमी ने खुद का एक ह्यूमन कार वॉश बना लिया। सबसे पहले वो खुद को पानी से गीला करता है और फिर शुरू होता है असली कार वॉश। इसके बाद वो गुजरता है साबुन के बुलबुलों की मोटी परत से और फिर क्रिसमस ट्री जैसे पेड़ों से उन बुलबुलों को हटाता है। मुझे लगता है वो पेड़ उसे थोड़े चुभे भी होंगे। अगला स्टेप है एक टॉय कार, जो इस ह्यूमन कार वॉश का जरूरी हिस्सा है। लेकिन रुकिए, यहाँ कहानी खत्म नहीं होती। फिर आती हैं कई वाटर टॉय गन्स, जो उस आदमी पर सीधा पानी बरसाती हैं। ये सीन मुझे पुराने कार्टून की याद दिला देता है। इसके बाद आता है ड्राई होने का समय। कई सारे हेयर ड्रायर का इस्तेमाल करके ड्राई हो जाता है। अब वो कपड़े भी पहन लेता है। और मजेदार बात यह है कि ये पूरा प्रोसेस भी ऑटोमेटिक है। शायद कपड़े पहनने का इससे क्रिएटिव तरीका कोई और नहीं होगा। और आखिर में उसने टोपी पहनने का भी ऐसा तरीका बनाया कि बिना हाथ लगाए टोपी खुद ही सिर पर आ जाए।